करने जा रहे हैं भुजंगासन। मिलाएंगे एड़ी पंजे, विशेष इसमें पंजे ना खुलें। थोड़ी ज़मीन पर दोनों हाथ ठोड़ी के दाएं बाएं, हथेलियाँ उंगली अंगूठे मिले, कोहनियाँ शरीर से सटी हुई, गर्दन को पीछे से पीछे लेंगे। श्वास भरते हुए धीरे धीरे सीना उठाएंगे। कोहनी नहीं खुलेंगी, इसमें कोहनी नीचे ही रहेंगी। पंजे ना खुले आपके, सीना आगे, गर्दन पीछे, रीढ़ पर पूरा दबाव। रुकने का प्रयास, हल्की सी कोहनी उठा देंगे, हल्की सी, बहुत ज़्यादा ना उठाएं। धीरे धीरे ऊपर रोकने का प्रयास करेंगे। सर्वाइकल के लिए भी बहुत अच्छा है यह आसन। और पहले सीना, फिर ठोड़ी, फिर माथा, शिथिलासन, लेफ्ट साइड, विश्राम।